evening friends. So we are continuing with our last lecture, and in this lecture or class we'll study our rest of flower parts, and along with this we'll study the semi technical description of certain flower families, that is Solanaceae and all that. So starting with our fourth part of a flower, that is gynoecium. So this gynoecium, it is female reproductive part of a flower, and it consists of the carpels or pistils. So the carpel and pistil, it represents the female reproductive organ of a flower. And in case of flower, this carpel, it consists of three different parts, that is the topmost stigma, the middle part, that is style, and the lowermost swollen part, that is known as ovary. So this ovary, it is lowermost basal swollen and enlarged part of a flower or carpel that contains one or more than one ovules. In these ovules are present the embryo sac containing the egg cell apparatus. Now further, the style, it is a tubular structure in a carpel which is responsible for connecting the stigma to the ovary. And the third part, that is the stigma, you can call it as a receptive surface or landing platform for the pollen grains. And this stigma, it is sticky in nature, it is present at the tip part of a style. So ovary, it is enlarged basal swollen part of a carpel containing one or more ovules that contains the embryo sac having the egg cell apparatus. The style, it is a tubular structure which connects the stigma to ovary, and after pollination the growth of pollen tube occurs through the tissues of this style, and then pollen tube reaches to the ovary and enters into ovule for the fertilization of egg cell or female gamete. The third part is stigma, and this stigma, it is a receptive surface or landing platform for the pollen grains, and it is present at the tip of the style. Further, each ovary, it contains one or more ovules. The ovary may contain one or more ovules, and these ovules, they are attached to a flattened and a cushion like structure. These ovules, they are attached to a flattened and cushion like structure. So they are attached to cushion like or flattened structure which is known as the placenta, which is known as placenta. And in a flower, if a flower contains more than one carpel, if a flower contains more than one carpel, and if all these carpels are present in free state, that means they are not present in fused state. So if they are present in free state, then these carpels are known as apocarpus. And the example of the plants having apocarpus carpels are lotus and rose plant. The lotus and rose plant, you have to remember this point, that is what is apocarpus carpels. What are apocarpus carpels? Those carpels which are present in more than one number, and they are present in free state, that means they are not present in fused state. The example is lotus and rose. Now if a flower contains more than one carpel, and if these carpels are present in fused state, if these carpels are present in fused state, then such carpels are known as syncarpus carpels. And the example is mustard, and in case of tomato. So क्या स्टडी किया हमने? फोर्थ पार्ट किसी फ्लावर, एक फ्लावर का स्टडी किया, वो गाइनोसियम है. गाइनोसियम एक फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है किसी फ्लावर में, और उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? कार्पल्स प्रेजेंट होती हैं, एक या एक से ज्यादा कार्पल्स हो सकती है. कार्पल्स को हम पिस्टल्स भी नाम देते हैं, और ये पिस्टल रिप्रेजेंट करते हैं किसी फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को किसी फ्लावर के अंदर. अब एक पिस्टल या कार्पल के अंदर तीन रीजंस होते हैं, तीन पार्ट्स होते हैं, एक स्टिग्मा होता है, एक स्टाइल, ओवरी प्रेजेंट होती है. ठीक है, ओवरी एक एनलार्ज्ड बेसल स्वेलन पार्ट है किसी कार्पल के अंदर, जिसके अंदर ओव्यूल्स प्रेजेंट है. इन ओव्यूल्स के अंदर एम्ब्रियो सैक प्रेजेंट है, एम्ब्रियो सैक के अंदर एग सेल अपैरेटस प्रेजेंट होता है.
नेक्स्ट क्या था, स्टाइल। स्टाइल एक टेबुलर स्ट्रक्चर है जो कनेक्ट करती है ओवरी से स्टिग्मा को, और पोलिनेशन के बाद इस स्टाइल के थ्रू पोलन ट्यूब की ग्रोथ होती है। थर्ड पार्ट क्या था हमारे कार्पल का, दैट इज स्टिग्मा। स्टिग्मा एक रिसेप्टिव सरफेस है, या हम कह सकते हैं एक लैंडिंग प्लेटफॉर्म है पोलन ग्रेन्स के लिए। तो पोलन ग्रेन्स जब ट्रांसफर होते हैं एंथर से, वो जाके लैंड करते हैं कहां पे, स्टिग्मा के ऊपर, ठीक है। तो स्टिग्मा एक रिसेप्टिव सरफेस या लैंडिंग प्लेटफॉर्म है पोलन ग्रेन्स के लिए, और ये स्टाइल के टिप के ऊपर प्रेजेंट होता है। यूजुअली जो हमारा स्टिग्मा होता है वो स्टिकी नेचर में होता है। स्टिकी नेचर कहने का मतलब क्या है यहां, कि जैसे ही पोलर ग्रेन्स इसके ऊपर आके लैंड करेगी वो इसके स्टिक कर जाएगी, ठीक है। ओके, अब नेक्स्ट क्या है कि हर एक ओवरी में एक या एक से ज्यादा ओवल्स प्रेजेंट होते हैं, और ये ओवल्स अटैच्ड होते हैं एक क्यूशन यानी कि तकिए जैसे स्ट्रक्चर के साथ, जो स्ट्रक्चर में फ्लैट है, और उसको हम क्या नाम देते हैं, प्लेसेंटा, वी कॉल इट प्लेसेंटा। अब एक फ्लावर के अंदर एक से ज्यादा कार्पल प्रेजेंट हो सकते हैं, और अगर वो कार्पल्स फ्री स्टेट में प्रेजेंट है तो इन ऐसे कार्पल्स को हम क्या नाम देते हैं, ऐसे एपोकार्पस। एग्जांपल क्या जाता है हमारा, लोटस एंड रोज फ्लावर्स। अगर फ्लावर में एक से ज्यादा कार्पल प्रेजेंट है और वो फ्यूज्ड स्टेट में, यूनाइटेड स्टेट में, तो ऐसे कार्पल्स को हम क्या नाम देते हैं, दैट इज सिनकार्पस। एग्जांपल हमारा क्या जाता है, एक मस्टर्ड और एक टोमेटो प्लांट। नाउ आफ्टर फर्टिलाइजेशन प्रोसेस, आफ्टर पोलिनेशन एंड आफ्टर फर्टिलाइजेशन प्रोसेस, जो ओव्यूल है वो डेवलप कर जाता है सीड में, और जो ओवरी है दैट डेवलप्स इनटू द फ्रूट। अब हम प्लेसेंटेशन का प्रोसेस पढ़ेंगे नेक्स्ट। सो व्हाट इज दिस प्लेसेंटेशन, प्लेसेंटेशन एक्चुअली मींस, सो दिस प्लेसेंटेशन, इट इज द प्रोसेस ऑफ अरेंजमेंट ऑफ ओव्यूल्स विद इन अ ओवरी। सो द प्रोसेस ऑफ द अरेंजमेंट ऑफ ओव्यूल्स within a ovary, that is known as placentation. तो placentation क्या है, ये process है ovules के arrangement का, किसके अंदर, ovary के अंदर। और ये placentation अलग अलग types का हो सकता है, जैसे कि example के लिए ये marginal हो सकता है, it can be axial, ये axial भी हो सकता है, it can be parietal, it can be basal, it can be central, or it can be free central. So this placentation, that is the arrangement of ovules within ovary, it can be of different types. अलग अलग types क्या क्या है इसके, वो marginal हो सकता है, axial हो सकता है, parietal हो सकता है, basal हो सकता है, और central या free central हो सकता है। तो हर एक को हम diagram के साथ discuss करेंगे, ठीक है। तो first हमारा क्या है, that is marginal placentation. Marginal placentation देखो, यहाँ ये margin है इसका pea plant के अंदर, और इसके मार्जिन के ऊपर क्या अरेंज्ड है, दैट इज द ओव्यूल्स। तो एक दो रो की फॉर्मेशन कर रहे हैं, देयर सीम्स टू फॉर्म द टू रोज। तो इन केस ऑफ मार्जिनल प्लेजेंटेशन, द प्लेजेंटा फॉर्म्स अ रिज लाइक स्ट्रक्चर। जो प्लेजेंटा है वो एक रिज लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करता है अलोंग द सूचर, वेंट्रल सूचर ऑफ ओवरी, ठीक है। तो प्लेजेंटा, इट फॉर्म्स अ रिज लाइक स्ट्रक्चर अलोंग द वेंट्रल सूचर ऑफ ओवरी, एंड ओव्यूल्स आर अरेंज्ड और बोर्ड ऑन दिस रिज फॉर्मिंग टू रोज, ठीक है। तो इसमें क्या बताया कि जो प्लेजेंटा है वो एक रिज फॉर्म करता है अलोंग द वेंट्रल सूचर ऑफ ओवरी, ठीक है, अलोंग द वेंट्रल सूचर ऑफ ओवरी, और जो ओव्यूल्स है वो इस रिज के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, बोर्न होते हैं, और वो टू रोज की फॉर्मेशन करते हैं। तो वो प्लांट्स जिनके अंदर मार्जिनल प्लेसेंटेशन प्रेजेंट है, द एग्जांपल इज पी प्लांट, यू कैन सी द डायग्राम, इट सीम्स टू फॉर्म द टू रोज ऑफ ओव्यूल्स व्हिच आर प्रेजेंट एट द मार्जिन ऑफ द रिज दैट इज फॉर्मड बाय द प्लेसेंटा। अब हम नेक्स्ट स्टेप डिस्कस करेंगे, दैट इज एक्सियल प्रेजेंटेशन। नाउ our second type of placentation is axial placentation. So in such type of placentation, the placenta is axial. So in axial placentation, the placenta, it is axial, and the ovules are attached, the ovules are attached to it in multilocular ovary, okay. The examples are China rose, tomato, and
लेमन। तो जो एक्सियल प्रेजेंटेशन है बेटा, उसमें जो प्लेजेंटा है ठीक है वो एक्सियल पोजीशन में होगी, और जो ओव्यूल्स है वो अटैच होते हैं प्लेजेंटा के एक मल्टीलोकुलर ओवरी में। तो ये मल्टीलोकुलर ओवरी है, इसके अंदर जो ओव्यूल्स है जो तुम्हें दिख रहे हैं यहां, दीज आर द ओव्यूल्स ठीक है, दे आर अरेंज्ड एज ए अटैच टू दिस प्लेजेंटा इन अ मल्टीलोकुलर ओवरी। सो इट इज अ मल्टीलोकुलर ओवरी इन विच द प्लेजेंटा इज एक्सियल एंड ओव्यूल्स आर प्रेजेंट अटैच टू द एक्सियल प्लेजेंटा, एंड दैट्स व्हाई द प्लेजेंटेशन इज एक्सियल टाइप। The examples of axial placentation are China rose, tomato and lemon. ठीक है? तो axial placentation में क्या है? जो हमारी placenta है वो axial position पे present है और उसके साथ ovules attached है एक multilocular ovary में, जैसे कि diagram में दिख रहा है तुम्हें। और इस तरह की जो placentation के example है वो है China rose है, tomato है and in case of lemon. अब हम discuss करेंगे हमारा third, that is पैराइटल प्लेजेंटेशन। सो इन केस ऑफ पैराइटल प्लेजेंटेशन द ओव्यूल डेवलप्स एट द इनर वॉल्स ऑफ द ओवरी। सो दिस इज द इनर वॉल ऑफ द ओवरी एज यू आर सीइंग, वेल ड्रॉ विद ब्लैक पेन। सो दिस आर द इनर वॉल्स ऑफ ओवरी, दिस आर इनर वॉल्स ऑफ ओवरी एंड दिस ओव्यूल्स दे डेवलप on the inner walls of the ovary. So the ovules are developing in the inner walls of ovary. So in parietal presentation, ovules are developing on inner walls of ovary or on peripheral part of the ovary. So this is ovary, this hole is ovary inside it, and this is peripheral part, this is peripheral part of our ovary. So these ovules, these are the ovules, these are ovules, these are developing and this is periphery part of a periphery part of ovary, of ovary. So in case of parietal placentation, the ovules, these ovules, they are developing at the inner walls of the ovary, that they develop from developing towards the inner side of this ovary, they are developing towards inner side, here also towards inner side and towards inner side. So these ovules are developing on the inner wall of ovary or at the periphery of ovary. Further, ovary in this case, ovary is usually one chambered. The ovary is usually one chambered. But later on, due to the formation of a false or false septum or septa, the ovary becomes two chambered. The later on, the after the formation of a false septum, the ovary becomes the two chambered. And the example of the plants in which such type of placentation, that is parietal type of placentation, is found, they include the mustard plant and the argemone plant. So क्या discuss किया इसमें हमने कि जो third type का हमारा placentation वो parietal placentation है। इस तरह के placentation में जो ovule होते हैं वो develop होते हैं बेटा ovary की inner walls के ऊपर या ovary की peripheral पार्ट के ऊपर। तो अगर हम डायग्राम में देखें तो ये पेरिफेरल पार्ट है ओवरी का, ये ओवरी अभी सिंगल चैम्बर्ड है ठीक है, तो ये पेरिफेरल पार्ट है ओवरी का ठीक है। तो ओव्यूल्स या पेरिफेरल पार्ट पे डेवलप हुए और ये इनर वॉल्स की तरफ, ओवरी की जो अंदर की साइड है इनर वॉल है, इसकी तरफ ये डेवलप हो रहे ठीक है। सेकेंडली क्या बताया हमने कि ओवरी इस तरह के केसेस में सिंगल चैम्बर्ड होती है, लेकिन बाद में एक फॉल्स सेप्टा या सेप्टम की फॉर्मेशन से वो टू चैम्बर्ड हो जाती है। और इस तरह के प्लांट जिसके अंदर पैराइटल प्लेजेंटेशन प्रेजेंट है वो है मस्टर्ड और अर्जिमोन प्लांट्स। तो तुम ये डायग्राम ड्रॉ करने और ये नोट्स लिख लें, दैट विल बी प्रोवाइडेड टू यू इन योर पीडीएफ फॉर्म। अब हम डिस्कस करेंगे हमारा नेक्स्ट जो प्लेजेंटेशन है, दैट इज बेसल प्लेजेंटेशन, देन आफ्टर सेंट्रल प्लेजेंटेशन। सो इन आवर नेक्स्ट प्लेजेंटेशन वी आर गोइंग टू डिस्कस द फ्री सेंट्रल और सेंट्रल प्लेजेंटेशन। एंड व्हाट इज दिस सेंट्रल प्लेजेंटेशन इज मीनिंग। सो दिस सेंट्रल प्लेजेंटेशन सिंपली मींस दैट इज द अरेंजमेंट ऑफ ओवल्स इनसाइड द ओवरी इन द सेंटर ऑफ द ओवरी ठीक है। तो फ्री सेंट्रल
प्रेजेंटेशन की सिंपल मीनिंग क्या है कि जितने भी ओव्यूल्स हैं वो ओवरी के सेंटर के अंदर अरेंज्ड है. सो दिस फ्री सेंट्रल प्रेजेंटेशन अकर्स व्हेन ओव्यूल्स आर बोर्न ऑन सेंटर एक्सिस ऑफ अ ओवरी. सो ओव्यूल्स आर बोर्न ऑन सेंट्रल एक्सिस ऑफ ओवरी एंड द सेप्टा आर एब्सेंट. द मेन थिंग इज सेप्टा आर एब्सेंट. Then such type of presentation, it is known as free central presentation. So in this case, if you are seeing in the diagram, the ovules, they are born in the center of this ovary. And here the septa are absent. So usually this ovary is single chambered. So now, the example of the plants which shows the free central presentation, they include the primrose plant and dianthus. So kya bataya beta isme? Ki free central प्रेजेंटेशन कब होगी? जब जो ओव्यूल्स हैं वो बोर्न होते हैं, वो अरेंज्ड होते हैं किसी ओवरी के सेंट्रल एक्सिस के ऊपर, और इस केस में सेप्टा क्या हो? एब्सेंट हो. तो इस तरह का जो प्रेजेंटेशन है उसको हम क्या नाम देते हैं? फ्री सेंट्रल प्रेजेंटेशन. डायग्राम में दिखा है तुम्हें कि इस ओवरी के, ये सिंगल चैम्बर्ड है, यहां सेंटर के अंदर जो ओव्यूल्स हैं वो डेवलप हो रहे हैं. ठीक है, एग्जाम्पल जो है फ्री सेंट्रल प्रेजेंटेशन की वो कौन कौन से है? एक प्राइमरोज प्लांट वगैरह, डाइंथस. तो मेन चीज क्या है इसमें, क्या याद करना है तुम्हें कि जो ओव्यूल्स है वो बोर्न होते हैं ऑन सेंट्रल एक्सिस ऑफ ओवरी एंड प्लेजेंटाइज एब्सेंट. यू ऑल्सो हैव टू लर्न द टू एग्जाम्पल्स, दैट इज प्राइमरोज एंड डाइंथस. दिस इज द डायग्राम टू शो द फ्री सेंट्रल प्रेजेंटेशन. अब हमारा लास्ट हम डिस्कस करेंगे, दैट इज बेसल प्रेजेंटेशन. Now we are going to discuss our last type of presentation. That is basal presentation. So what happens in basal presentation? In case of basal presentation, a single ovule develops at the base of ovary. A single ovule develops at the base of ovary. And that means the placenta develops at the base of ovary. And this placenta contains the single ovule attached to it. ठीक है, तो क्या हुआ बेसल प्रेजेंटेशन में? जो प्लेजेंटा है वो डेवलप करता है किसी ओवरी के बेसल पार्ट के अंदर, और उस प्लेजेंटा के साथ अटैच होता है एक सिंगल ओव्यूल. इसके जो एग्जांपल है बेसल प्रेजेंटेशन के वो है हमारे सनफ्लावर और मैरीगोल्ड. देखो एक डायग्राम में, तो ये जो पार्ट है ये बेसल पार्ट है ओवरी का, इट इज बेसल पार्ट ऑफ ओवरी. और इस बेसल पार्ट में और में एक सिंगल ओव्यूल अरेंज्ड है. ठीक है, तो इस तरह के प्रेजेंटेशन में जो प्लेजेंटा डेवलप हुआ है, इट इज प्रेजेंट एट द बेस ऑफ ओवरी. तो प्लेजेंटा कहां प्रेजेंट है? ओवरी के बेस में प्रेजेंट है, और ये प्लेजेंटा अटैच्ड है एक सिंगल ओव्यूल के. ठीक है, तो इसका मतलब जो डेवलपमेंट है किसका? ओव्यूल का, वो ओवरी के बेस में हो रहा है. तो इस तरह के प्रेजेंटेशन में जो प्लेजेंटा है वो ओवरी के बेस में डेवलप हुआ है या उसके बेस में प्रेजेंट है, और उसके कोई एक सिंगल ओव्यूल अटैच्ड है. ठीक है, एग्जांपल क्या हो गया? सनफ्लावर एंड मैरीगोल्ड. दोबारा बता रहा हूं मैं एक बार, बेसल प्रेजेंटेशन में क्या हुआ कि जो प्लेजेंटा था वो डेवलप करता है ओवरी के बेसल पार्ट में. द प्लेजेंटा डेवलप्स इन द बेस ऑफ ओवरी. सेकेंडली, दिस प्लेजेंटा इट इज अटैच्ड टू A single ovule. ये जो प्लेजेंटा है इसके साथ कौन अटैच्ड है? एक सिंगल ओव्यूल अटैच्ड है. एग्जाम्पल क्या हो गए? बेसल प्लेजेंटेशन के सनफ्लावर है मैरीगोल्ड. डायग्राम देखो, ये बेसल पार्ट है ओवरी का. ठीक है, यहां बेसल पार्ट में प्लेजेंटा डेवलप हुआ है और उसके साथ एक सिंगल ओव्यूल अटैच्ड है. तो ये केस है बेसल प्लेजेंटेशन का जो यूजुअली फाउंड होता है किसमें? मैरीगोल्ड प्लांट के फ्लावर्स के अंदर और सनफ्लावर के अंदर. ठीक है, ओके. सो दिस इज ऑल अबाउट द प्रेजेंटेशन. यहां तो मैं डायग्राम्स ड्रॉ करने हैं, उसके अलावा नोट्स बनाने हैं. द नोट्स विल बी सेंड टू यू इन पीडीएफ. थैंक यू स्टूडेंट्स.